तो फाइनली जब हम टाउबट पहुंच गए तो हम अब सोच रहे हैं कि कहीं पे रहाइश का बंदोबस्त टाइम से करें ताकि हम उसके बाद इस पूरी वैली को एक्सप्लोर करें। ये एक होटल है, हम आपको दिखा रहे हैं। कमरे का व्यू कराता हूँ। कमरा भी बहुत ही अलग किस्म का कमरा है इनका। ये भी आप चेक करते हैं, वुडन हाउसेज हैं ये। इधर आपको कंक्रीट का हाउस बहुत मुश्किल है, ये चेक करें आप। ये और बहुत एंटीक किस्म का काम हुआ है यहाँ पे। बाहर जाके मैं आपको इसका दूसरा कमरा दिखाता हूँ अभी। चलें जी दूसरे कमरे की तरफ चलते हैं। ये चेक करें दूसरे कमरे का व्यू।